हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नई नई वीडियोस देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, योर हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज ही आप हमारा चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एवं शेयर कीजिए। दोस्तों, आज हम आपको अनार के विभिन्न प्रकार के फायदों के बारे में बताएंगे कि अनार में ऐसे हजारों लाखों गुण छिपे हुए हैं जो शायद लोगों को नहीं पता है। ये टाइफाइड, मसूड़ों, खांसी, तलवे हथेली, बदहजमी एवं गर्भवती महिलाओं के लिए रामबाण होता है। अनार का शब्द सुनते ही एक कहावत आती है लोगों के मन में, एक अनार और 100 बीमार। दोस्तों, अनार बीमारियों का घर नहीं है, बल्कि यह तो हमारे शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके साथ सबसे अच्छी बात यह है कि पूरे साल उपलब्ध मिलता है। हालांकि कई लोग पौष्टिक फल की श्रेणी में शानदार फल को कम आंकते हैं, लेकिन आज हम आपको बताते हैं कि अनार किस तरह हमारे शरीर के लिए फायदेमंद होता है। अनार के कई बड़े बड़े फायदे होते हैं। जैसे अनार, आपके घर में कोई गर्भवती महिला है तो आप उसे रोज अनार का जूस पिलाएं। इससे उसका बच्चा स्वस्थ पैदा होगा और उसके बच्चे को कम वजन जैसी बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। उम्र बढ़ने के बावजूद यदि आप जवान दिखना चाहते हैं तो आपको फौरन अनार का सेवन करना शुरू कर देना चाहिए। कुदरत का यह हसीन तोहफा युवावस्था की अचूक दवा है। एक अनार 100 बीमार वाली कहावत तो आपने सुनी ही होगी। दरअसल सदियों से माना जा रहा है कि यह फल सैकड़ों बीमारियों में फायदा पहुंचा। एक नए अध्ययन के अनुसार अनार डीएनए के उम्र दराज होने की प्रक्रिया को धीमा करता है। स्पेन की प्रोबेल्ट बायो लेबोरेटरी के अध्ययनकर्ताओं ने एक माह तक 6 स्वयंसेवकों को अनार का गूदा, छिलका और बीज कैप्सूल की शक्ल में प्रतिदिन 1 माह तक दिए। इस दौरान अध्ययनकर्ताओं ने उनके शरीर में होने वाली रासायनिक गतिविधियों पर नजर रखा। साथ ही ऐसे लोगों की तुलना उन लोगों से की गई जो प्रायोगिक औषधियां ले रहे थे। पाया गया कि अनार लेने वाले लोगों की कोशिकाओं को तोड़ने वाले तत्व में महत्वपूर्ण कमी आई है। इन तत्वों के कारण मस्तिष्क, मांसपेशियां, यकृत, गुर्दा के कामकाज पर असर पड़ता है और त्वचा पर उम्र के प्रभाव परिलक्षित होते हैं। डेमी मेल में प्रकाशित खबर में सर्जियो स्टेनबर्ग के हवाले से कहा गया कि हम अध्ययन को लेकर काफी उत्साहित हैं। अध्ययन में यह साबित हुआ कि अनार के नियमित सेवन से डीएनए ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया धीमी पड़ती है। उन्होंने कहा कि उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को जंग लगने या ऑक्सीडाइजिंग अथवा नुकसान पहुंचाने की प्रक्रिया के तौर पर देखा जा सकता है। इस प्रक्रिया को कम करने में अनार काफी मदद करता है। पिछले साल ब्रिटेन के क्वीन मार्गरेट विश्वविद्यालय के एक दल ने भी पाया था कि यह फल प्रौढ़ावस्था की समस्याओं को दूर कर सकता है और काम के समय होने वाले तनाव से भी आपको बचा सकता है। आइए अब हम आपको अनार के 8 और गजब के फायदों के बारे में बताते हैं। पहला फायदा, खांसी हो तो अनार के फल का छिलका चबाकर चूसें, आपको तुरंत लाभ होगा। दूसरा, बदहजमी की समस्या से परेशान है तो इसके दाने के 4 चम्मच रस में थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर मिलाकर इसका सेवन करें। तीसरा, कब्ज से मुक्ति चाहते हैं तो इसके दाने को चबा कर खाएं। चौथा फायदा, भूख कम लगती है या आपको भूख नहीं लगती तो इसके दाने को चूस कर खाएं। पांचवा, बुखार में बार बार प्यास लगे तो गला सूखे, अनार दानों का रस पिलाना इसमें बहुत ही फायदेमंद होता है। छठा, मसूड़ों की तकलीफ से परेशान है तो अनार के छिलके को सुखाकर जलाकर उसका पाउडर बना ले और मंजन की तरह मसूड़ों पर मले, दांत चमकेंगे और मसूड़ों में मजबूती आएगी। सातवां, टाइफाइड से पीड़ित व्यक्ति को इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर उसमें थोड़ा सा काला नमक मिलाकर पिलाने से बहुत लाभ होता है। आठवां, तलवे हथेली में जलन महसूस करते हैं यदि आप, तो अनार के ताज़ा पत्तों को पीसकर तलवे और हथेलियों पर मेहंदी की तरह लगाएं, इससे जलन शांत हो जाती है। तो दोस्तों, आज हमने आपको अनार के बारे में पूरा विस्तार से बताया। यदि आपको आज की जानकारी पसंद आई हो तो आप इसको अधिक से अधिक लाइक और शेयर करना ना भूलें और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।